मैं बस वेट कर रहा हूँ कि सब लोग आप लोग ज्वाइन हो जाएं, देन आई टॉक अबाउट व्हाट दिस लाइफ इज, व्हाट दिस लाइफ इज अबाउट. आई एम वेरी लाइक एक्साइटेड फॉर टुडे. आप सब आ जाएं. यस, 7,900, 8,500 आर इनफ. सो आज का ये लाइफ लाइफ बेसिकली क्या है ये आपको समझाता हूँ. देर आर सर्टन क्वेश्चंस विच मी एंड माई फ्रेंड्स ऑफन कम अक्रॉस. Like a lot of people have or might have such questions in their life. So मैंने सोचा कि क्यों ना ये questions हम गौर गोपाल दास जी से पूछें एंड यही चीज़ आप सब भी हमारे साथ देखें. तो ये कुछ questions हैं जो मेरे नहीं, मेरे आसपास के जितने भी लोग हैं मैंने उन सबसे पूछा है कि आपके मन में कोई चीज़ है जो आपको bother करती है, disturb करती है. Is there anything that you want to know? You know, some people seek some answers which we never get, we fail to understand in lives. So Gaur Gopal Das ji yahan pe hain and main bas unhe add karta hu. So this is what the live session is about. To hum kuch questions puchenge Gaur Gopal Das ji se, to unko add karta hu main. Let's start with this. Pranam sir. Pranam ji. Hare Krishna. Hare Krishna. How are you? I'm good. How are you? Good, good. Good to be with you. It's a long pending session, isn't it? Yeah, it's a very long pending session. My fans actually, they troll me. Yeah? They troll me for not coming on time. When I say soon, so I basically mean soon, right? So they say ki soon matlab aapka ek ded mahine baad aata hai, do mahine baad aata hai. So they're like, they all live to ये लाइव करीब एक ही महीने के बाद आ रहा है. सो नॉट सो मच ऑफ अ डिले. आई थिंक एक महीना हो गया लगता तो है. तो वैलिड है सर उनका ट्रोल करना. मैं क्या बोलूं. सो सर मेरे फैमिली में सब लोग मेरे छोटे भाई के थ्रू मैंने आपको जाना. मैंने आपके वीडियोस देखे एंड इट्स एन ऑनर. आई फील ब्लेस्ड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस लाइव सेशन विद यू हियर. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर. So without wasting any time, I'll just start with my first question, which is sure. Like, you know, abhi sab hai, you know, in life, everybody, somebody wants to become an actor, someone as a dancer, koi engineer banna chahta hai. So aap, how did you end up being at the place where you are? First of all, thank you very much, Sumit, for having me over for this live session. And I want to thank everybody who is joining us for this session this evening as well. I think on my phone, it shows me about 22,000 people watching us live. So to all the 22,000 people, thank you for taking out this time and being with us this evening for this live session. So how did I end up being here? Well, har ek vyakti kuch na kuch banna chahta hai. To maine ye banne ka nirnay kaise liya? So one of the legendary songwriters and composers of our time has been John Lennon, and a singer as well from the Beatles band. And when John Lennon was a little boy, he went to school and the teacher asked everybody in class, what do you want to be when you grow up? Hum mein se sabko ye sawal pucha gaya hai. हमारे मामा मामी दादा दादी नाना नानी चाचा चाची काका काकी सबने सवाल पूछा कि बेटा बड़े होगे तब क्या बनोगे. राइट. सो द टीचर वाज आस्किंग ऑल ऑफ दिस किड्स व्हाट डू यू वांट टू बी व्हेन यू ग्रो अप. सो वन बॉय सेड इंजीनियर, अ गर्ल सेड एक्ट्रेस, अनदर सेड डॉक्टर लॉयर. देन द टीचर टर्न टू जॉन लेनन एंड आस्क्ड जॉन व्हाट डू यू वांट टू बी व्हेन यू ग्रो अप. जॉन सेड मैम व्हेन आई ग्रो अप I want to be happy. The teacher looked at John in a very confused, perplexed, and an amused way and said, John, I don't think you understand the question. John looked at the teacher in her eye and said, ma'am, I don't think you understand life. Because if we would understand life, we would know that if there's one thing that we are looking for,
the bottom line of everything, earning money, your career, your relationships, your spirituality, your shopping, your celebration, your holidays, the bottom line of it all is seeking pleasure and happiness. We're not doing anything to be miserable. Does anyone eat so that he feels sad? No. Does anyone want to go on a holiday because he wants to feel depressed? No. No one is seeking these things. The bottom line is I'm wanting to be happy, right? So after finishing my engineering, manager of engineering khatam ki, to uske baad mein, then I was working for Hewlett Packard, HP. And I was pretty good at what I was doing. I was from your city, Pune. Right. I studied at the College of Engineering, Pune, Sumit. COAP. Right. So you can imagine I'm working at Hewlett Packard. I'm decently good at my work. But it's not making me happy. Right. Yeah. And here's my equation. I'm sure you spend way more time at your shoots, but an average person who's watching us on this live session, if they start working and do a job or business or work, it's about average 8 hours a day at work. Average. Isse jyada hota hai, 8 ghante. Right. And if you're working for like 5 days a week, that makes it how much? 40 hours a week at work. Yeah. And if you work for 50 weeks, assuming 2 weeks of yearly holidays, that makes it 2,000 hours at work. And if you work for about 45 years, that's 45 into 2,000, 90,000 precious hours of our life go at our workplace, correct? Yeah. And 90,000 hours of our work, life at work means about 10 years of our lifespan. तो मुझे ये सवाल था कि भाई मैं 90,000 घंटे रोऊंगा क्या? पैसे मिल रहे हैं, काम में अच्छा भी हूं, लेकिन इसमें मुझे मजा नहीं आ रहा है. आई एम नॉट हैप्पी विद माई वर्क. सो देन दैट इज व्हेन आई आस्क दिस क्वेश्चन टू माई सेल्फ, डू आई वॉन्ट टू जस्ट फिट इन एंड कंटिन्यू, और डू आई वॉन्ट टू लुक फॉर वॉट विल नॉट जस्ट मेक मी अर्न, नॉट जस्ट मेक मी गेट वॉट आई वॉन्ट, बट ऑल्सो मेक मी हैप्पी एंड सैटिस्फाइड. So then I realized my passion was not to work with machines. My passion was to work with human beings. Right. And if I were to work with human beings, I could have gone into psychiatry. I could have gone into psychology. I could have gone into behavioral economics after quitting my engineering and job. But I felt, what if I explored ancient wisdom? Hamare jo sab purane gyan ka jo bhandar hai, उसमें से कुछ निकाल के लाए, उसके मूल्य, उसकी नीति, उसकी वैल्यूज, उसके प्रिंसिपल्स, उसके एलिमेंट्स अगर निकाल के मॉडर्न कॉन्टेम्पररी बना दिए जाए तो लोगों के जीवन में कुछ थोड़ा बदलाव, ट्रांसफॉर्मेशन आ सकता है. सो दैट्स हाउ दैट शिफ्ट हैपेंड फ्रॉम एन इंजीनियर टू बीइंग अ लाइफस्टाइल इंजीनियर. अपग्रेड किया मैंने अपने इंजीनियरिंग को, छोड़ा नहीं. नहीं नहीं, वी आर रियली हैप्पी दैट यू डिड दैट. We all, you. Gain wisdom from you. We are really happy about you're that. You're very kind. Thank you, Sumit. Yeah, so it's good. Like, you know, we often come across these situations in life. कि ऐसा लगता है कि दुख है, दुख है, फिर क्यों कर रहे हैं? Then we explain ourselves. Most of us explain कि यही करना पड़ेगा to you know, survive, to take care of family. But yes, by the end of the day, it's happiness that we seek. सही है. Yeah, but I would like to add one. If you allow me, I would like to add one more thing here. You know? Definitely. Because when you're talking about family, for instance, you know, कई बार क्या होता है ना कि family की needs होती है, liabilities होती है, और उसकी वजह से हमें अपने passion follow करने का space और chance नहीं मिलता. Natural है. ये मैं आपको अभी complete क्योंकि आगे उसका उसके ऊपर एक question है मेरे. हाँ तो ठीक है, फिर तभी लेंगे सवाल. Let's continue then. We will talk about it then. Okay, great. Yeah. So there's this first question. अभी ये बहुत सारे लोगों के ओर से है, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा किसके ओर से. आई जस्ट आस्क जी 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 श्योर. सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज अबाउट सोशल मीडिया. ओके, व्हाइल द सोशल मीडिया अपीयर्स लाइक अ कंपटीशन टू कम्पीट विद ईच अदर, यू नो पीपल पोस्ट देयर मूवमेंट्स, यू नो देयर हैपनिंग लाइफ, व्हाइल सम माइट नॉट हैव दैट दैट हैपनिंग लाइफ, यू नो दे माइट नॉट हैव लाइक अ कार, अ हाउस, अ गुड फोन, अ गुड पर्सनैलिटी, वो अगर वो चीजें नहीं होती हैं, यू नो हाउ डू यू थिंक वी शुड टेक सोशल मीडिया एज, क्योंकि कहीं ना कहीं कंपैरिजन मन में आता है. समटाइम्स इट ऑल्सो डिप्रेसेस यू एंड सोशल मीडिया गिव्स अ प्लेटफॉर्म टू पीपल, दे गिव दे हैव अ फ्रीडम टू कमेंट ऑन ईच एंड एवरीथिंग दैट्स हैपनिंग.
करेक्ट इंसान के लुक्स हो, उसका घर हो, उसकी फैमिली हो, वाइफ हो, रिलेशनशिप हो, जी उसके फ्लॉज हो, तो पीपल हैव लिबर्टी ऑफ कमेंटिंग ऑन एवरीथिंग, लाइकिंग, डिसलाइकिंग, ये सब चीजें होती हैं. माई माई क्वेश्चन हियर इज कि इज इट ओके टू बी नॉट लाइक्ड और टू नॉट केयर इफ द वर्ल्ड इज नॉट लाइकिंग? हाउ टू डील विद दिस प्रेशर विच आई थिंक सो मेनी ऑफ पीपल फेस? हाउ टू डील विद दिस प्रेशर? लाइक नो बडी इज परफेक्ट, बट सोशल करेक्ट मीडिया डिमांड्स अस टू बी परफेक्ट सम द अदर वे, एंड दैट फील्स टू मी लाइक इट्स क्रुकेड. लाइक यू नो ऑल ऑफ अस करेक्ट वी टेंड टू शो क्रुकेड. Everybody on Instagram is not that happy, not that happening, not that इंडीड beautiful, and still we have to show it. If we don't show it, we are under the pressure कि कोई जज कर लेगा. So how to face social media? What is the right way to look at That's a brilliant question, whoever's asked it. And I think there are three parts to that question. Part one of that question is about comparison and social media. And second is about the likes and is it okay to not be liked by people and how to deal with that pressure. And number three is the pressure to be perfect and show a perfect life. Kya ye jaruri hai aisa? How do we deal with that? So the first thing I want to share, Sumedh, is ki aisa nahi hai ki social media se pehle comparison nahi tha. कंपैरिजन ये मन का रोग है. कंपैरिजन अ डिजीज ऑफ द माइंड एंड इट वाज देयर बिफोर सोशल मीडिया एंड इफ सोशल मीडिया शट्स डाउन इवन आफ्टर सोशल मीडिया इट विल बी देयर. सोशल मीडिया इज सिंपली एम्पलीफाइंग इट. सोशल मीडिया इज सिंपली गिविंग अप अ प्लेटफॉर्म टू एक्सप्रेस इट फुल्ली. सोशल मीडिया इज सिंपली मेकिंग एवरीबडी एक्सेसिबल व्हाट एवर व्हाट अदर्स आर डूइंग एक्सेसिबल टू अस इंस्टेंटली ऑन आवर फोन्स. Before, we wouldn't know what's happening in others' lives, but today we know it instantly. But the disease of comparison has been there at all times. Like, hum log comparison pehle se karte aa rahe hain, aise nahi ki aaj ki baat hai. Social media aane se pehle kya log compare nahi karte the kya? बिल्कुल करते थे. You know, like, मैं कई बार कहता हूं जब दो couples एक दूसरे से मिलते हैं ना तो दोनों ladies एक दूसरे की ज्वेलरी को देखती है और दोनों जो मेन है ना वो एक दूसरे के पार्टनर्स को देखते हैं. सॉरी अबाउट दैट, सॉरी, बट कंपैरिजन चलती रहती है. और हम में से कितने लोगों ने, हाउ मेनी ऑफ अस इन आवर चाइल्डहुड वी गॉट टोल्ड बाय पेरेंट्स लुक एट हिम हाउ ही स्टडी इन योर, शर्मा जी के बेटे को देखो, शर्मा जी के बेटे के देखो, इसकी बेटी को देखो, तुम्हारे भाई को देखो. अरे उसको देखो करते करते ना खुद को देखना भूल गए. भूल गए. तो इफ यू लुक एट आवर अपब्रिंगिंग, हमारी परवरिश को देखिएगा आप, इट स्टार्ट्स बाय पुशिंग अस टू लुक एट अदर्स देन लुकिंग एट आवरसेल्फ्स. लाइक वन कॉलेज गोइंग बॉय, वो फेल हो गया, घर आया तो उसके पापा बोले कैसे फेल हुआ तू, लुके देख तेरे क्लास में वो लूसी पढ़ती है ना, देख उसको इडियट, देख वो फर्स्ट आई है, देख और तू फेल हो गया, देख कैसे फेल हुआ. वो बोला उसको देख देख कर ही फेल हुआ पापा. जोक्स अपार्ट, बट हैवंट वी बीन कॉन्स्टेंटली टोल्ड लुक एट देम एंड लुक एट अदर्स, करेक्ट? सो सो देयर इज अ बग इन द सिस्टम सुमेध. द बग इज नॉट इन सोशल मीडिया, द बग इज इन द माइंड, करेक्ट? सोशल मीडिया में एम्पलीफाई इट, बट द बग इज इन द माइंड. इट वॉज देयर अर्लियर, इट इज देयर टूडे, एंड इट विल बी देयर इन द फ्यूचर. So we're not dealing with social media per se as a problem. We are dealing with comparison as a problem. Yeah. People who are so off social media are also comparing. It's just that they may not have access to people as much as social media followers have, users have, because everything can be seen on social media. Yeah. Right? Yeah, yeah. Isn't it? So the question I often ask is, hum log compare karte kyun hai? Right. Why are we looking at others? Khud ko dekhne के बजाय हम दूसरों के पास क्यों देख रहे हैं? राइट, व्हाई एम आई नॉट लुकिंग एट माय ओन लुक इन द मिरर एंड व्हाई एम आई लुकिंग एट व्हाट अदर्स आर लुकिंग लाइक? व्हाई एम आई नॉट लुकिंग एट व्हाट आई हैव एंड व्हाई एम आई ऑलवेज लुकिंग एट व्हाट अदर्स हैव? व्हाई, व्हाट इज हिज कार और हर कार और वेयर डिड ही और शी गो फॉर अ हॉलीडे और व्हाट, हाउ डू दे लुक? अरे 500 तो फिल्टर लगाते हैं जी, इंस्टाग्राम स्टोरी में 500 तो फिल्टर लगाते हैं और 500 तो टेक रीटेक करते हैं सेल्फी डालने से पहले, और 500 तो बोटॉक्स के इंजेक्शन लगाते हैं और मेकअप करके और लाइट्स लगा के आइडियल लाइटिंग में आइडियल मेकअप में और 50 फिल्टर लगाने के बाद और 50 रीटेक के बाद तो कोई भी अच्छा दिखेगा. और उसके बाद एडिटिंग टूल्स कितने होते हैं,
what is the reality of what people are posting up there, isn't it? So one thing that I always love to say is the reason we compare is because one, the good side of comparison is to look at others and derive inspiration from them. एक कंपैरिजन का अच्छी भी चीज हो सकती है. मैं आपके पास देख सकता हूँ आप कितनी मेहनत करते हैं, आपकी मेहनत से मैं इंस्पायर होकर खुद भी मेहनत कर सकता हूँ अपने एरिया में. दैट्स अ पॉजिटिव साइड ऑफ कंपैरिजन. लेकिन नेगेटिव साइड ऑफ कंपैरिजन क्या होता है ना कि लोग इनसिक्योरिटी से कंपेयर करते हैं. सबसे मेन रीजन है कि लोग अपने आप को वैल्यू नहीं करते. पीपल डोंट वैल्यू देमसेल्व्स दे लुक एट अदर्स. पीपल हु वैल्यू देमसेल्व्स एंड हैव अ सेंस ऑफ सेल्फ वर्थ, दुनिया में क्या चल रहा है उनको क्या फर्क पड़ रहा है. दे हैप्पी फॉर अदर्स बट दे लिव देयर लाइफ. अच्छा, जब वैल्यू नहीं होती तो हम कैसा करते हैं, दूसरों के पास देखते हैं, वो हमसे कम है तो सुपीरियोरिटी लगता है कह रही मैं तो देखो यू नो, और वो हमसे बढ़ के हैं, देन वी फील अ सेंस ऑफ इंफीरियोरिटी एंड वी वॉन्ट टू कम्पीट एंड गेट देयर. करेक्ट. सो माई आंसर टू दैट फर्स्ट एलिमेंट ऑफ द क्वेश्चन ऑन सोशल मीडिया इज don't worry about what people are posting. You can watch that. That's okay. Social media is not bad. Bad is the bug in the mind of comparison. Right? So that comparison can be dealt by finding your own worth. Apni value dhundo. Apni value jab pata lagegi na, apni khud ki value ko jab value karne lagoge na, to dusron ki tarakki ab humko insecurity nahi degi. दूसरों की तरक्की से हम प्रेरणा लेंगे और हम भी तरक्की करेंगे. करेक्ट. नाउ द सेकंड एस्पेक्ट अबाउट इट वाज द लाइक एंड द डिसलाइक. सोशल मीडिया में तो लाइक्स और डिसलाइक्स, मतलब हम लोग कभी कभी जब हमारे यूट्यूब पे वीडियोस प्रीमियर करते हैं, वो वीडियो अभी तक रिलीज भी नहीं हुआ है, उसपे डिसलाइक आते, देखा ही नहीं लोगों ने वीडियो. देखो तो सही. कैन यू इमेजिन, दे हैवंट इवन सीन द वीडियो टू डिसलाइक इट. देख देख के डिसलाइक करते ठीक था. They don't even see the video and they dislike first, right? So it's a part of life to expect that everybody will like you, to expect that everybody will like your post, to expect that everybody will like the way you speak, the way you act, the way you look, the way you walk, the way you talk is the greatest illusion. सबसे बड़ा भ्रम है वो. Like I would like to ask everybody who's attending this session today, how many of you guys hate Apple's save, not Apple phones? Right. I'm sure somebody hates apples, right? How many of you guys hate mangoes? I'm sure somebody hates mangoes. How many of you guys I'm hate... not the hate... one. You're not the one who hates. I'm sure. Even I don't hate mangoes for that. How many of you guys hate oranges? Some people hate oranges, correct? Now, just because somebody doesn't like an orange is an orange bad? Just because somebody doesn't like a mango is a mango bad? A mango is not good or bad because somebody likes it or doesn't like it. A mango is unique, an orange is unique because of its own taste, and some will not like it and some will like it, and it's fine. To say that everybody should like mango, that's communism. Right? Sabko mangoes kaise acha lagega? Sabko oranges kaise acha lagega? To sabko Gaur Gopal Das kaise acha lagega? Nahi acha lagega. And I'm completely okay with it. If I post a video and somebody says it's horrible, I'm okay because that gentleman has a different taste. तो उसको अपना फल मिलेगा ना. He must be liking and loving somebody. So when it comes to likes and dislikes, you know, be ready. Social media ऐसे ही होता है, रोस्ट करता है लोगों को. और अगर आपको अपनी वैल्यू समझ गई ना कि भाई मैं मैंगो हूं और मैं मैंगो रहने में खुश हूं. कुछ लोगों को मैंगो नहीं पसंद है तो उनकी टेस्ट है भाई, लेकिन ऐसे भी तो है ना जिनको मैंगो पसंद है, वो तो लोग रहेंगे ना अपने लिए जी. Right. So that's the like and the dislike part. And when it comes to the perfect part, nobody is perfect. There's no, we are not perfect. We don't need to be perfect. We cannot be perfect. Right. Social media, jaise bata na, some mocked images lag jati hai. Edited, filtered images lagti hai. It's not about perfection. It's about being genuine. Jo sach mein logon ko inspire karte na, wo perfect nahi hote. You impress people by faking perfection, but you inspire people by how you deal with your imperfections. Your dealing with your imperfection is more inspiring than your faking perfection. So, definitely. If I'm imperfect, it's okay. Let people see me as imperfect.
and let people see how I deal with my imperfection. So that's, these are the two, three points I thought I'll share on that question. And these are very important points. And at the same time, these are very difficult to cope up with, I feel, at the same time. Yes, they are. As an actor myself, you know, I never imagined whatever place I'm in, I would ever reach that. So I feel very conscious about my own flaws. Like I tend to मतलब पहले मैं ऐसा था कि मैं नहीं दिखाऊंगा अपने फ्लॉज किसी को. देन आई लेटर रियलाइज कि अगर है फ्लॉज तो वो दिखेंगे. सो लेट्स वर्क ऑन इट, बिकॉज व्हेन यू वर्क ऑन वन थिंग देयर इज ऑलवेज द अदर थिंग वेर यू आर लैकिंग, यू रियलाइज इट लेटर. सो इट्स वेरी डिफिकल्ट, बट यस, सो दीज आर द थिंग्स. रियलाइज सेल्फ वैल्यू, सेल्फ वर्थ, एंड नोबडी इज परफेक्ट. डोंट ट्राई टू बी, जस्ट वर्क ऑन योर फ्लॉज. यू विल ऑलवेज हैव फ्लॉज, बट वर्क ऑन इट. दिस इज द आंसर ऑफ द क्वेश्चन. यस यस, अमेजिंग अमेजिंग, दैट्स अ वेरी ग्रेट स्टार्ट. So should I move to the next question? Oh, sure. Yeah. So, this is from a friend of mine. I am in my mid-30s and I am in search of what gives me peace. Mm-hmm. I don't know if I'm doing right or not. What is the true dharma or duty of a person? I don't understand. Sometimes I'm not married, and is it okay to not marry or have a family? Is it okay to be free and to be able to work on yourself more? And not stay in that delusion or the idea which society thinks is the perfect way? Explosive question. Explosive question. but looking for peace, is it okay that I look for my peace? Is it okay that I'm different from others? Is it okay to not be in the fit into what the society thinks we should be doing as settlement? सोसाइटी की एक आइडिया होती है, सेटल्ड लाइफ, मतलब वर्क हो, सेटल्ड हो, शादी हो, बच्चे हो, फैमिली हो, एक सेटल्ड आइडिया होती है सोसाइटी की. इज इट ओके टू गो आउट ऑफ दैट बॉक्स? इज इट ओके टू जस्ट बी माई सेल्फ एंड लुक फॉर पीस, इज व्हाट द योर फ्रेंड्स आस्किंग फर्स्ट, राइट? मैं कई बार कहता हूँ, हर एक इंसान के दो पहलू होते हैं. एक होता है डूइंग और दूसरा होता है बीइंग. डूइंग होता है हमारा काम काज, अर्निंग, सक्सेस, दैट्स डूइंग. डूइंग गिव्स अस मनी, डूइंग गिव्स अस सक्सेस, डूइंग गिव्स अस पॉपुलैरिटी, डूइंग गिव्स अस हाउस, कार, ऑल द थिंग्स दैट वी सी. डूइंग, काम करना पड़ता है, कर्तृत्व, राइट? एंड दूसरा होता है बीइंग, करेक्ट? बीइंग गिव्स यू पीस, बीइंग गिव्स यू जॉय, बीइंग गिव्स यू लव, बीइंग गिव्स यू हैप्पीनेस, बीइंग गिव्स यू सैटिस्फैक्शन. इसीलिए हम लोग ह्यूमन डूइंग नहीं है, हम ह्यूमन बीइंग है, है ना? हैव वी एवर कॉल्ड समबडी अ ह्यूमन डूइंग? नो, नेवर. वी आर अ ह्यूमन बीइंग, करेक्ट? या, बट द मॉडर्न वर्ल्ड हैज गिवन अस अ पैराडाइम दैट टू बी कूल, टू बी सोशली एक्सेप्टेबल, टू बी एबल टू क्लाइंब अप दैट लैडर ऑफ सक्सेस, यू हैव टू बी अ ह्यूमन डूइंग, इजंट इट? सो ह्यूमन डूइंग इज वन एक्सट्रीम. करते रहो, भागते रहो, और अपने लिए कोई समय नहीं, अपनी शांति, अपनी लाइफ, एक अनवाइंडिंग टाइम, अपने आप पे काम करना, खुद को तलाशना, राइट? यू नीड टू ओनली फाइंड आउट वन आंसर, लुकिंग फॉर योर ओन सेल्फ. ऑल द अदर आंसर्स गूगल हैज, राइट? गूगल कांट हेल्प यू फाइंड योर सेल्फ, गूगल कैन फाइंड यू, हेल्प यू फाइंड एवरीथिंग एल्स, इज इट? सो आई थिंक in that human doing, in that mode of human doing, bhagdad mein na, hum log kai baar apne aap se bahut dur chale jate hain. Is duniya ki cheezon ko khojte khojte, is duniya ko khush karte karte, apne relationships mein logon ko, logon ke man rakhte rakhte, kabhi kabhi pata hi nahi chalta ki hum khud se hi kitna dur chale gaye. Sabse kareeb aa gaye aur khud se dur chale gaye, hai na? This is a very painful situation, and that's where we become miserable. We lose our peace, correct? Yeah, yeah. So that's the mode of human doing, correct? Yeah. That's one extreme, and this other side is human being, which is khud ko dhoondna, to find yourself, to spend time with your own self, to come to terms with your self love, self care, self acceptance, khud ke liye, right? If you do not find time for yourself, you are just a human doing, either with work or with relatives or with your girlfriend, boyfriend, spouses, families, colleagues, team. You are just a human doing. Kar rahe hain bas paglon ki tarah, dusron ko khush karne ke liye. Right. But we need to be a human being as well, where I need to find my peace.
है ना। इसलिए मैं कई बार कहता हूं कि जिंदगी में ना थोड़ा खालीपन भी चाहिए, क्योंकि उस खालीपन में हम अपने आप से हमारी मुलाकात करते हैं। अगर खुद से, खुद को खुद से मिलना है तो थोड़ा खालीपन जरूरी है। सो व्हाट योर फ्रेंड इज आस्किंग, इज इट ओके इफ आई फाइंड दैट पीस एंड इज इट ओके टू लुक फॉर दैट पीस मोर देन अदर्स? एब्सोल्युटली, बिकॉज इफ यू आर नॉट अ ह्यूमन बीइंग, हाउ वुड यू बी डूइंग अ ह्यूमन? अच्छा, दो एक्सट्रीम क्या है, एक ह्यूमन डूइंग डूइंग में बीइंग को निग्लेक्ट करना, और दूसरा बीइंग बीइंग में डूइंग को निग्लेक्ट करना। इतनी तो शांति बैलेंस है कि बनाना चाहिए. बैलेंस, इतनी शांति कि जिंदगी में कुछ हो ही नहीं रहा है, उसमें डिप्रेस हो, उसमें डिप्रेस हो जाएगा आदमी। वो पीस में भी डिप्रेशन हो सकता है, क्योंकि दूसरे लोग तो आगे बढ़ रहे हैं और मैं बस ओम शांति शांति करके बैठा हूं यार। यू नो व्हाट आई मीन? एंड देयरफॉर बैलेंस द ह्यूमन डूइंग विद द ह्यूमन बीइंग, करेक्ट? यू यू कैन नॉट बी डूइंग ऑल द टाइम, यू नीड टू बी खुद के साथ, एंड यू कांट जस्ट बी, यू नीड टू डू। In fact, when you discover yourself, what you do becomes effective. What you do becomes very satisfying. And in regards to the part of the question, whether when I look for that peace, am I different if I don't want to get married, if I don't want to settle down, if I don't want to do the way people do things? Correct. I feel we are all different, Sumit. Hum sab alag alag hain. Is sawal ka koi black or white answer ho hi nahi sakta, right? We can never have a black or white answer to that question, because everybody in their journey is at a different shade of gray. What their needs are at that point, what their expectation and hopes are at that point, are so different from another individual. Like at today, on the 25th of December at 4:29, what you need and what I need may be different. Correct. Because I may have a day that's lined up with something else, and you may have a day off. Correct. You know, so our needs may be completely different. So to say that we should both do the same thing is violence. Correct? Our advice to people should be based on at what stage in their life are they? What are their needs? We should be sensitive and empathetic to them. तो इस सवाल का जवाब मैं ये दूंगा कि शादी करनी है या नहीं करनी, इसका कोई ब्लैक एंड व्हाइट आंसर नहीं होता। लेकिन आपके लाइफ में जिस जर्नी में आप है, आपकी क्या नीड है उसको एड्रेस करिए, और उसको एड्रेस करने में आप अपने सवाल के जवाब ढूंढिए। और आपको अगर अपने सवाल के जवाब नहीं मिल रहे हैं, तो किसी एक गाइड से, मेंटोर से आप हेल्प लीजिए, जो जो ट्रस्टवर्दी हो, जो आपको समझ पाए, एंड देन बेस्ड ऑन योर सिचुएशन ही और शी कैन गाइड यू। बिकॉज इज नो ब्लैक और व्हाइट आंसर टू से दैट यू शुडंट मैरी। ओ, हाउ कैन दैट बी एन आंसर? देयर विल बी पीपल हु नीड्स टू गेट मैरिड। टू से दैट यू शुड गेट मैरिड, oh, how can I say that? There'll be people whose need may not to be get married, right? So I think it's so much need-based. Those are a few points I thought I would bring. Amazing, amazing. Thank you. Very good. बहुत अच्छा था, and I'm sure that person, वो अभी या बाद में जब भी देखेंगे, they'll understand what you meant and that will help them. और बहुत सारे लोग जो देख रहे हैं, उनके मन में भी ये हो सकता है. अभी एक next question है, decision. Should be based on heart or mind. How to understand which route to take? Decisions. Oh, decisions. कैसे लेने? Should you follow the head or the heart? Yeah. दिमाग से काम करे या दिल से काम करे? है ना? How do you make those decisions? कपड़े खरीदने की बात आती है, बड़ा आसान होता है नहीं? जेब से काम करते. तब भी धो रहे होते हैं कपड़े, ये इतना महंगा खरीदो या थोड़ा क्या उधर सेल है, क्या करें जी? कपड़े खरीदने, फोन्स खरीदने, मकान खरीदने, गाड़ियां खरीदने, थोड़ा आसान है निर्णय करना। लाइफ पार्टनर चूज करना उतना आसान नहीं होता। हाउ डू आई चूज? आई लव टू गाइज, आई लव टू गर्ल्स, अ गाय माइट से, एंड व्हिच ऑफ द टू मे आई चूज नाउ? ओह माय गॉड, यू आर ब्लशिंग सुमित। I'm not blushing. It just reminded me of some people. So, okay. Yeah, there are some people who actually say such things, and yeah, with zero seriousness they say it. So it makes me laugh. Yeah. So how does it make that decision? Isn't it head or the heart? Head or the heart is a question. I know sometimes
a guy and a girl, like they fall in love with each other, like absolutely crazy and obsessed by each other. And now they're thinking whether to go ahead or not. And sometimes they just go by the heart. Dil se jaate hain bas. Correct. Ye dil hai ki manta nahi, isn't it? And they just go so much by those feelings of romance, feelings of like for each other. Correct. They go ahead with that relationship and later regret because they didn't use their head. And what does it mean to use their head? To see compatibility, to see their ability, to see natures, to see if there is a bonding between each other which is possible. Not just how you look and how I look and how we feel and how you feel and how it's all going in the moment. So, kabhi kabhi dil se liya gaya nirnay, dil se liya gaya decision bahut mehenga padta hai relationships mein. Bahut, correct? And then the other extreme is taking a relationship based on your head. Sab analyze kiya. 4 saal date kiya. सब हिस्ट्री ज्योग्राफी पता किया, उसके सारे फ्रेंड्स के साथ बात किया, सब कुछ पता किया, सारे सोशल मीडिया पे उसको स्टॉक किया, सब कुछ पता कर लिया. एवरीथिंग आई हिस्ट्री ज्योग्राफी मेरे पास है. आई लुक्ड एट हॉरोस्कोप्स, एवरीथिंग आई सॉ, और पूरी कंपैटिबिलिटी. सो बाय द हेड वी वेंट अहेड एंड वी मेड द डिसीजन टू गेट मैरिड. देयर इज नो फीलिंग. व्हाट अबाउट द हार्ट? सो देयर आर पीपल हु गो सो मच बाय रीजन एंड लॉजिक. They forget to experience and feel in the heart. There are some who go so much by their feeling that they forget to analyze the consequences of their decision. Right. And therefore, I feel it's not the head, it's not the heart. It's a combination of both. Right? Balance. Human doing and being. वो सीखा basically मुझे लगता है. हर चीज में बैलेंस की बात आ रही है. यू डूइंग और बीइंग आ रही है. इधर हेड और हार्ट की भी बैलेंस की बात आ रही है. करेक्ट. दैट यू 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 फॉलो योर हार्ट. यू लव दैट पर्सन, फॉलो द हार्ट, बट नॉट ब्लाइंडली. राइट. इसलिए कई बार कहते हैं ना, लव इज ब्लाइंड. लव इज ब्लाइंड, मैरिज इज द आई ओपनर. फिर सब सच्चाइयां दिखाई देने लगती है. बोलता है यार, दिमाग से मैंने सोचा ही नहीं था. Isn't it? And then in continuation of that, I also feel sometimes in life, there is also a need. In certain situations, you may need the head more than the heart. Yeah. Right? So we have to basically make ourselves ready from both the angles, in both the journeys. Correct. Yeah. And in situations, you will need one more than the other. And sometimes you may need to use heart more than the head. Right, the doctors have said that this person is not surviving for too long. अभी reasoning क्या करना है उधर? अभी दिल से जितना समय, अभी heart से उनके साथ समय बिता. Right. And in certain situations, you may need the head more than the heart. Correct. Yeah. You're looking at making a certain life decision. You may need the head more than the heart. So I think it's so much situation based, but both will be needed. Head and the heart. But the balance is needed, and balance. We have to understand where we should which use one? Brain the or proportion. Heart. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Nice, nice. Amazing once again. अभी जो आप बोल रहे थे उसी के ऊपर एक सेपरेट क्वेश्चन है. आई एम बाउंड टू कम्प्लीट माई ड्यूटीज ड्यूटीज एज अ फैमिली पर्सन विच पुश मी टू गो फॉर मनी. नहीं, वो आगे, ये दूसरा. सो विच पुश मी टू गो फॉर मनी. आई फील समटाइम्स अपसेट. आई एम नॉट एबल टू फॉलो माई पैशन. नहीं, ये वही है. वॉट शुड अ पर्सन चूज, मनी और पैशन? वॉट शुड अ पर्सन चूज, मनी और पैशन? I know this person very well. So, okay. For the family, to fulfill his family's needs, he works for money. But secretly, he has a passion which he cannot fulfill. So, correct. He says, I have to earn money, but I want to chase my passion. It feels very empty when I'm just earning money, money, money. But I don't feel the kick. I don't feel the peace. I don't feel my heart enjoying everything there. Yes, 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 yes. Brilliant question again, Sumit. One thing is for sure, passion doesn't immediately pay the bills. Definitely. Correct. Passion ko develop karne mein, or until the time that passion starts paying you, it may take long as well. Correct. So which is why a lot of family members and family people have a lot of concern ki ye passion follow karne jayega. लेकिन सेटलमेंट की भी तो बात है ना भाई, पैसा भी चाहिए और रियल लाइफ की नीड है, पैसे से ही तो चलता है सेटलमेंट. करेक्ट.
नाच नाच सो गाने से घर खड़ा करेगा क्या, वो वाला एक डायलॉग याद आता जी, मुझे। नाच हाँ गाने से थोड़ी ना घर खड़ा करेगा। और आजकल तो सबको स्क्रीन पर्सनालिटी बनना है, सबको यूट्यूबर बनना है, सबको इंस्टाग्रामर बनना है, सबको सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बनना है, क्योंकि वहां सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस है, एफ्लुएंस है। सो अभी हाउ डज वन रिजॉल्व दिस, कि पैसे के लिए तो काम करना पड़ रहा है फैमिली की सेटिस्फेक्शन के लिए, लेकिन पैशन नहीं फॉलो कर रहा तो दुखी हूं मैं। हाउ डज वन सॉर्ट दैट, यू नो, हाउ डज वन रिजॉल्व दिस इश्यू। मैं कई बार कहता हूँ, बहुत अच्छी लगती है मुझे एक कहावत, कुछ लोग ना अपने सपनों के लिए अपनों से दूर रहते हैं और कुछ लोग अपनों के लिए सपनों के लिए सपनों क्या से दूर रहते हैं, यू नो। बात है। सो सम पीपल इन ऑर्डर टू फॉलो देयर पैशन दे नेग्लेक्ट देयर नियर एंड डियर वंस, एंड सम पीपल इन ऑर्डर टू फुलफिल द नियर एंड डियर वंस ड्रीम दे नेग्लेक्ट देयर पैशन। करें तो दिस इज हाउ आई वुड लुक एट इट सुमित। समटाइम्स यू नो इन फैमिली देर आर लाइबिलिटीज, लोन्स होते हैं, डेट्स होते हैं, बहुत कुछ रियल लाइफ चीजें होती हैं, और बस पैशन पैशन का जप करके नहीं चलता, नहीं चलता। क्योंकि फैमिली ने हम में इतनी इन्वेस्टमेंट की है। फैमिली इज आफ्टर ऑल बीन देयर फॉर अस ऑल द टाइम, करेक्ट। सो देर इज ऑल्सो वन साइड ऑफ अस विच फील्स दैट वी हैव अ सेंस ऑफ ड्यूटी टू आर फैमिली, करेक्ट। एंड दैट्स नॉट अ ड्यूटी आउट ऑफ फोर्स एंड ऑब्लिगेशन, दैट्स अ ड्यूटी आउट ऑफ आर ग्रेटिट्यूड, हमारी कृतज्ञता की ड्यूटी है वो, राइट। सो दैट ड्यूटी वी मस्ट लुक एट टू हेल्प आवर फैमिली क्लियर देयर डेट, देयर फाइनेंशियल लाइबिलिटी, लुक एट देयर सेटलमेंट, करेक्ट। बट नेवर एट द कॉस्ट ऑफ गिविंग अप आवर पैशन। अभी अपना पैशन फॉलो करने नहीं हो रहा है ना, कोई बात नहीं, पॉज मोड में रखिए उसको, स्टॉप मत कीजिए। एक होता है गाना स्टॉप करना, दूसरा होता है गाना पॉज करना। जहां गाने को पॉज किया है वहां फिर से शुरू कर दो, वहीं से गाना रिप्ले कर पाएंगे। स्टॉप मत कीजिए गाने को, राइट। तो डोंट स्टॉप योर पैशन, यू कैन पॉज योर पैशन। एंड हाउ डू यू पॉज योर पैशन? यू कंटिन्यू वर्किंग इन वॉट एवर यू नीड टू डू टू अर्न योर मनी एट द मोमेंट, बट साइड बाय साइड ना थोड़ा भी हो ना वो पैशन चालू रखिए, राइट। कि जितना कंटिन्यू टाइम हो पर्स सके दें उसे। थोड़ा थोड़ा, जितना भी टाइम होगा ना उसको थोड़ा थोड़ा, वीकेंड पे हो जितना हो थोड़ा टाइम देते रहे, और उसमें थोड़ा रिसर्च करते रहे, उसमें अपॉर्चुनिटीज ढूंढते रहे, करें। और ऐसा अगर करते रहेंगे, हो सकता है एक समय ऐसा आएगा, वन टाइम मे कम व्हेन योर पैशन में टेक ओवर एंड योर करंट करियर प्रोफेशन में गो इन द बैकग्राउंड, योर पैशन में बिकम योर प्रोफेशन, करेक्ट। सो देयर इज नो नीड टू नेग्लेक्ट योर पैशन इवन व्हेन यू आर फुलफिलिंग योर ऑब्लिगेशंस और योर ड्यूटीज टू फैमिली, करेक्ट। फॉलो इट, परस्यू इट। और अच्छी चीजें ना कभी भी तुरंत नहीं होती, तुरंत राइट। नहीं होते, सही बात। गुड थिंग्स डोंट हैपन इंस्टेंटली, ट्रस्ट मी। गुड थिंग्स, इफ यू वॉन्ट सक्सेस इन योर पैशन, इट इज नॉट अबाउट इंटेंसिटी, इट इज अबाउट कंसिस्टेंसी। इट्स नॉट हाउ इंटेंस, इफ यू वॉन्ट टू मेक योर बॉडी, इफ यू गो वन डे एंड यू टेक योर डम्बल्स एंड यू जस्ट पंप अप योर डम्बल कर्ल्स, वन डे यू डू 22,200 डम्बल्स कर्ल्स विथ इंटेंसिटी। इफ यू डू 2,200, यू नो, बाइसेप कर्ल्स विथ इंटेंसिटी इन वन डे एंड योर वेट इज लाइक 50 किलो डम्बल कर्ल्स, विजवी इफ यू डू 6 months of just 12, 15 kilo dumbbell curls, 20 reps, 3 sets, you will see that bulge better than intensity. So it's not चलो intensity कंसिस्टेंट, alone, या इट्स consistently, कंसिस्टेंसी, यस। consistently and patiently invest in your passion. Whoever's that asked that question, don't lose hope. Don't lose hope just because of this current situation. समय बदलता है, वक्त बदलता है, right? वक्त बदलने के लिए प्रतीक्षा करो, पेशेंटली प्रतीक्षा करो, लेकिन उस पेशेंट वेटिंग टाइम में ना अपने पैशन में इन्वेस्ट करो। वो इन्वेस्टमेंट प्रीमियम पे करेगा बाद में, जब भी वक्त आएगा, राइट। डोंट निग्लेक्ट, जस्ट कीप गोइंग। अमेजिंग अगेन, थैंक यू, मेरा बहुत अच्छा दोस्त है ये जिसने पूछा, थैंक तो डेफिनेटली ये बहुत अच्छा आंसर था उसके लिए, इट विल हेल्प हिम। यू सो मच। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ कैन वी बी फ्री एंड फॉरगिव सेल्फ एंड अदर्स फुल्ली?
Oh yeah, tough one, no? एक्सप्लोजिव Explosive question. Kshama एक्सप्लोजिवली Classic. विद गौर गोपाल दास जी. I think the session should be called Explosive Explosive Life with Gaur Gopal. इतनी एक्सप्लोसिविटी मैंने आज तक कभी फील नहीं की. But I'm just loving this, Sumit. So good to be with you and answer these questions. So good. मैं कई बार कहता हूं कि कुछ इस तरह से मैंने अपनी जिंदगी को आसान कर लिया, कुछ इस तरह से मैंने अपनी जिंदगी को आसान कर लिया, कभी किसी से माफी मांग ली और कभी किसी को माफ कर दिया. राइट, देर आर टाइम्स इन लाइफ जब मुझे किसी से माफी मांगनी पड़ती है, एंड देर आर टाइम्स इन लाइफ जब मुझे किसी को माफ करना पड़ता है. देर आर टाइम्स इन लाइफ एंड आई नीड टू बेग फॉरगिवनेस फ्रॉम समवन एंड से सॉरी, but there are times in life when I need to forgive somebody, right? And to be very honest, begging forgiveness and saying a sorry, not all that easy, but it's still relatively easier because the mistake Yeah, is there is no holding yours. grudge. Yeah, हाँ, yeah. मतलब कई बार मालूम है गलती अपनी है, right? But to be able to forgive others, oh, that's a tough one. So I might if give a little elaborate answer if that is all right, because this is an issue that a lot of us deal with, correct? So I feel forgiveness must be dealt with in three ways. तीन कैटेगरी, हर व्यक्ति को उसी तरह से क्षमा नहीं किया जाता, हर व्यक्ति को उसी तरह से माफ नहीं किया जाता. हर इंसान को जिसके गलती हुई है आपकी लाइफ में, उसी तरह से माफ मत कीजिए. माफ करने के भी तीन लेवल्स है, राइट? There are three different levels in which we practice forgiveness. And in English, we say call them, first is called exoneration, second is called forbearance, and third is called release. I'll explain what I mean. Exoneration का मतलब होता है, basically simple words में forgive and forget. पूरी स्लेट क्लीन करके फिर से अपना रिश्ता शुरू करो. गलती हो गई है, exonerate, सब कुछ पोछ दिया. पुराना हिसाब किताब जो भी है सब पोछ के अभी नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं हम लोग, करेक्ट? सो इन विच केसेस वुड यू एक्सरसाइज एक्सोनरेशन एंड फॉरगिवनेस लाइक दिस, कि सब गलतियां छोड़ के फिर से शुरू करते हैं? इन केसेस लाइक दिस, नंबर वन, इफ द मिस्टेक वॉज बिकॉज ऑफ एन एक्सीडेंट, एक्सीडेंट से गलती हो गई थी, राइट? जानबूझ के नहीं की थी. अगर उसमें आपने पूरा स्लेट क्लीन नहीं किया ना, उसका प्रॉब्लम नहीं हुआ, आपका प्रॉब्लम मेरा प्रॉब्लम है वो, राइट? एक्सीडेंटल मिस्टेक्स. नंबर टू, इफ द मिस्टेक इज कमिटेड और इफ द रॉन्ग इज डन बाय अ चाइल्ड और इफ द रॉन्ग इज डन बाय समबडी हु वाज कंप्लीटली इनेब्रिएटेड, ड्रंक और हाई, एंड जिसके सुध-बुध खो बैठा था वो, खो बैठी थी वो, दैट पर्सन इज नॉट लाइक दैट, बट दे डिडंट हैव, दे डिडंट, दे वांट इन देयर सेंसेस. बच्चों को समझ में नहीं आता, कभी कभी कुछ कह देते, बोल देते, वो पकड़ के बैठोगे तो कैसे चलेगा, राइट? समटाइम्स यू हैव टू ट्रीट ग्रोन अप्स आल्सो लाइक चिल्ड्रन, दे मे नॉट हैव डन थिंग्स इन द सेंसेस. इफ यू होल्ड दैट, यू आर रॉन्ग, नॉट दे आर नॉट रॉन्ग, करेक्ट? एंड द थर्ड केस इन विच एक्सोनरेशन मस्ट बी प्रैक्टिस्ड इज वेयर द पर्सन हुज मेड अ मिस्टेक मे हैव डन इट इंटेंशनली इन विच एवर केस, बट आके जेन्युइनली माफी मांगता है. He's very genuine or she's very genuine. आप भी जानते हैं कि बड़े genuinely माफी मांग रहे हैं, जो हुआ है उसको करेक्ट करने का विश्वास दे रहा है, promising to correct and promising that this won't happen again. In these three cases, you must practice exoneration, forgive and forget, wipe the slate clean, माफ कर दो, आगे बढ़ो, right? Now the second case of forgiveness after exoneration is called forbearance. Forbearance is that kind of forgiveness where somebody comes and says, गलती हो गई मेरे से, लेकिन तुम भी तो जिम्मेदार थे ना, यू नो, मैंने किया, लेकिन आपकी भी तो जिम्मेदारी है ना, आपकी वजह से भी तो हुआ ना. इनफैक्ट मैंने जो आपसे कहा वो आपने मुझे उकसाया ना, इसलिए मैंने ऐसे कहा. सो द पर्सन इज गिविंग यू एन अपोलॉजी, बट अ पार्शियल अपोलॉजी, नॉट टेकिंग फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी. सॉरी बोल रहा है लेकिन पूरी जिम्मेदारी नहीं ले रहा है, आपको भी जिम्मेदार ठहरा रहा है. बट दैट रिलेशनशिप इज वेरी वैल्यूएबल टू यू, यू वैल्यू द पर्सन, करेक्ट?
So in such a case, you must practice the second case thing, which is forbearance. और forbearance में क्या करना चाहिए जानते हैं? अभी के लिए क्षमा कर दीजिए, माफ कर दीजिए उनको, बट आंख रखिए उन पे, बी वॉचफुल. सो फॉरगिव बट डोंट फॉरगेट. द फर्स्ट वन इज फॉरगिव एंड फॉरगेट, सेकेंड इज फॉरगिव बट बट डोंट डोंट फॉरगेट. फॉरगेट. राइट, क्योंकि क्या करेगा बाद में पता नहीं, अभी भी पूरा अपोलॉजी मांगा ही नहीं. राइट, एंड देन द लास्ट केस इज कॉल्ड रिलीज. दीज आर केसेस विच आर मोर सीरियस, चाइल्ड अब्यूज केसेस. राइट, वेयर अ बॉयफ्रेंड और अ गर्लफ्रेंड हैज सीरियसली चीटेड, इनफिडेलिटी इन इन मैरिड रिलेशनशिप्स, बिजनेस पार्टनर हैज चीटेड यू लाइक हेल इन मनी. इसमें फगीव फगेट भी नहीं होता, एक्सोनरेशन भी नहीं चलता और फॉरबियरेंस भी नहीं चलता आसानी से. राइट, सो इन दिस केस व्हाट डू यू डू? राइट, व्हाट डू यू डू? यू नीड टू फगीव देम, नॉट बिकॉज दे डिजर्व दैट फगीवनेस, यू नीड टू फगीव देम बिकॉज यू डिजर्व पीस. कब तक जी के रहोगे कि मैं अब्यूज था या थी? कब तक जीते रहोगे कि इसने मुझे धोखा दिया? जिंदगी केवल रोते बैठने के लिए थोड़े ना बनी है. इसीलिए थर्ड कैटेगरी का नाम है रिलीज. चाहे वेदर यू डू इट थ्रू म्यूजिक, वेदर यू डू इट थ्रू ध्यान, वेदर यू डू इट थ्रू जॉब, वेदर यू डू इट थ्रू स्पिरिचुअलिटी, वेदर यू डू इट थ्रू इमोशनल सपोर्ट फ्रॉम फैमिली, वट एवर द वे मे बी फॉर यू, और थ्रू काउंसलिंग, हीलिंग, थेरेपी, वट एवर इट मे बी, बट रिलीज. सो माफी इज नॉट सेम फॉर ऑल. डिफरेंट पीपल विल गेट फॉरगिवन इन डिफरेंट वेज. सो देयरफॉर देयर इज एक्सोनरेशन, फॉरबियरेंस एंड रिलीज. And for more details, I have written on elaborately on forgiveness in the book I wrote called Life's Amazing Secrets. And also there's a forgiveness sheet where the details of how to forgive have been given outside the scope of the live session. A lot is in the book, but just a few pointers. Yeah. नहीं नहीं definitely it was again बहुत बहुत अच्छा. Many people need to hear this. मेरे दिमाग में ऐसे 100 लोग हैं जिनको ये चीजें समझने की जरूरत है, including myself. Thank you, sir. Thank you, Sumit. So, moving to the next question. I am a mother and my child is a teenager. He is working, but I'm worried about his future. I don't want him to have a bad career or a low life or big shock to face in future. What should I do? I feel very worried and I don't want anything bad for him. So, the mother is worried about the child's career, right? Yeah. Is that a question? Yeah. So, to the mother who's asked this question, and to all mothers and to all parents, here's my answer. I think all parents love their children, yeah. And they want to make sure that their children's future is very well secured. Correct? And I want to just say one thing that Albert Einstein said. Albert Einstein said that when you put a monkey, a deer, an elephant, a rabbit, and a fish, all together in a line. सबको एक लाइन में खड़ा करो और सबको एक टेस्ट दो, one test. Climbing the tree. The fish will live its entire life thinking that I am stupid. Because can the fish climb a tree? No. Should the fish be judged by the exam of climbing a tree? मंकी के लिए आप टेस्ट क्या होना चाहिए? पेड़ पे कैसे चढ़ना है? एलिफेंट के लिए टेस्ट क्या होना चाहिए? वजन कितना उठा सकता है? डियर के लिए टेस्ट क्या होना चाहिए? कितना तेजी से भाग सकता है? मछली के लिए टेस्ट क्या होना चाहिए? पानी में कितने अच्छे से तैर सकता है? बट इफ यू गिव एवरीबडी द सेम टेस्ट, एवरीबडी हैज अ डिफरेंट कैपेसिटी. द प्रॉब्लम विद आवर एजुकेशन सिस्टम इज we are all judged by the same exams, we are all judged by the same parameters, we are all judged by the standard standard system of evaluating what we are. Just because your children are not good at math, they are not useless. Just because your children cannot stand first in their academic exam doesn't mean they are not blessed with something unique. So when we are talking about the future of our children, the one thing that we should know, If anybody has watched, I'm sure everybody's seen the movie Tare Zameen Par. And if you've seen the movie Tare Zameen Par, you know the children have something unique in them.
and the duty of each parent, the duty of the education system, the duty of every teacher and every well-wisher is to help that child find out what his or her unique gift is. Because if they find out what their unique gift is earlier on in their childhood, and you train them in that, you can imagine how expert and competent they become when they reach a certain age as they grow up, right? They're ready to be in the competitive world in their own space, correct? Now, of course, this is an educational system bug. हम लोग इंडिविजुअली कुछ नहीं कर सकते, बट एक बात जरूर पूछ बताना चाहूंगा कि बच्चों पे प्रेशर मत डालिए, राइट? बच्चों पे प्रेशर मत, हेल्दी प्रेशर अच्छा होता है. बिल्कुल प्रेशर नहीं डालेंगे तो फिर तो बच्चे तो आप जानते हैं कैसे होते हैं, राइट? यू नो देयर हैज टू बी हेल्दी प्रेशर, बट दिस प्रेशर टू जस्ट परफॉर्म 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 परफॉर्म, यू हैव टू नो दैट नॉट एवरीबडी हैज दैट एलिमेंट इन देम. So look for what their element is and fan that element into a fire is what my answer would be. Amazing. Amazing. It's very important for also people who are not parents, but they are, you know, they love someone and they guide them through it. Yes. So it's very important for them as well. Yeah. True. True. Sumit. So moving on to the next question. Yep. There are a lot of people in the surroundings that fail to understand. Sorry, मेरा battery थोड़ा. तो again, I'll repeat the question. There are a lot of people in the surroundings that fail to understand us as an individual. Where we seek acceptance and guidance, we just get criticism and demoralizing outcome. After trying and proving ourselves for even 100 times, it remains the same. What is the key for this? For people to understand us or either to rise above it? People in our surroundings not accepting us, people in our surrounding criticizing, mocking us at times. I very honestly feel the problem is not so much people not accepting us. The problem is we not accepting ourselves. If I have accepted myself fully, whether people accept or not doesn't matter, because the whole world is not going to accept me. कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, छोड़ो बेकार की बातों में कहीं बीत न जाए रहना, है ना? लोग तो कुछ कहने ही वाले हैं. आप अच्छा करो कहने वाले, आप बुरा करो कहने वाले, आप कुछ नहीं करो कहने वाले, लोग तो कुछ कहने ही वाले. लोगों के एक्सेप्टेंस के लिए ना खुद को नहीं बदलिए जी. I always love to say that do not change your colors for people around you. They may just be color blind, you know. They may just be color blind. They may not be able to see what your true colors are, right? Definitely. And therefore, I think more than seeking acceptance from others, I feel it is very, very important that you accept yourself. Jitni aapki self-acceptance hogi aur aapka self-worth strong hoga na, with that confidence, you move on in those circles, right? Correct? You will see that automatically people start accepting you because you have accepted yourself. Correct? Yeah. Number two, there will always be people who don't accept you, which is fine. Aise to log rahenge, jo criticize karenge, mock karenge, they will be there. It's good. It's good if your social circle shrinks. Why? Because you will only have the true people who value your worth with you, correct? Rather than all the chapluses who are just there to say something on your front and in your back, they're slandering you, right? Isn't it? And therefore, I think there is no need to worry about what other people think. Accept yourself fully and move on, right? And in fact, don't they say your vibe will attract your tribe? So when you have that vibe of your own acceptance, similar people will be attracted. You will have the best circle to be in. And then लोग तो बोलने ही वाले हैं कुछ ना कुछ. आप कुछ भी करिए, लोग बोलने ही वाले हैं. जो लोगों की बात सुनते हैं, लोगों को देखिए जी, लोगों को बहुत ज्यादा सफाई दीजिए देने की जरूरत नहीं है. आप इंसान है, साबुन नहीं, राइट? यू नो, और जित सॉरी सॉरी और जितनी ज्यादा हम सफाई देते रहते हैं ना लोगों को, लोग वही सुनते हैं जो सुनना चाहते हैं.
People only listen Exempted. to what they want to hear. So Wow. don't worry about explaining yourself. Be yourself, accept yourself, and just move with dignity, and your vibe will attract your tribe. That's right. बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, ये अच्छा लगा सुन के। सो You have 3 minutes नेक्स्ट। left. अरे हाँ, आपको जाना फोर है। फिफ्टी सेवन हो गए. नहीं, ये इंस्टाग्राम लाइव कट हो जाएगा यहाँ. 458 हो गए. अच्छा, ये 1 घंटे में कट हो जाता है? मैंने कभी इतना जी, लंबा ऐसा सेशन रखा लंबा नहीं। किया है. 1 घंटे में अपने आप काट देता है. सो इज इट लाइक, आप अगर बिजी हो तो आगे के क्वेश्चंस फिर नेक्स्ट सेशन के लिए रखते हैं सर? जी, आई थिंक सो, बिकॉज एन आवर, एंड आई थिंक आफ्टर एन आवर इतने सारे जवाब प्रोसेस करने में भी तो थोड़ा टाइम लगता है ना. सुबह बहुत सारे जवाब दे नहीं, दे, बहुत सारे पंडे आ डेफिनेटली। गए, थोड़ा समय भी दे देते लोगों को प्रोसेस करने में, आ जाओ होने में, और बोल आगे दे, के हाँ क्वेश्चन नहीं, आगे लाइव के लिए सेशन रखेंगे खत्म हो ना. जाएगा। सब बोलेंगे यार, आज तो बहुत अच्छा लाइव सेशन था, बहुत कुछ सीखे। क्या सीखे? बताता हूँ, एक सेकंड, वापस देखेंगे। अंडरस्टूड, बट बिसाइड्स, ओके, सो वील हैव पार्ट टू ऑफ दिस Yeah, सून, sure, समडे लेटर। we will, definitely, सो definitely. सो दिस सौभाग्य हमारा ये है कि गीता जयंती पे ये हुआ। सो जी. फॉर्चुनेट है बहुत हम सभी कि आपसे, जब जब से आपसे ये सारे आंसर सुन रहे हैं, मेरे दिमाग में एक ही चीज चल रही कि कितना कुछ विजडम होगा आपके पास ऑलरेडी। हम तो बस जो क्वेश्चन कर रहे हैं उसका जवाब आ रहा है। ऐसे कुछ क्वेश्चन जो हमारे दिमाग में आए भी नहीं, वो भी आपके पास है। I'll tell you, सुमेध, ये सब जो है ना, ये सारे जवाब जो है, ये कुछ तो अपने जिंदगी के एक्सपीरियंस और अनुभव से आते हैं, लेकिन बहुत सारी चीजें हमारे गुरुओं से, हमारे बुजुर्गों से, हम जिनके साथ इंटरेक्ट करते हैं, जिनसे डील करते हैं, आपसे कुछ बातें होती हैं, आपसे कुछ सीखते हैं, तो सबकी है ये. इट्स नॉट माइन, राइट? इट बिलोंग्स टू एवरीबडी हुम आई एम इंटरेक्टेड विद एंड लर्न्ड फ्रॉम. सो मेरा नहीं है, जो भी आता है, कुछ जो भी जवाब आते हैं, बस आई एम लाइक अ माइक्रोफोन, बस वो माइक्रोफोन के थ्रू एम्पलीफाई होता रहता है. बट सो हैप्पी टू बी विद यू, एंड सो ग्रेटफुल दैट यू हैड मी फॉर दिस लाइव सेशन. थैंक थैंक यू सो मच सर, यू इट वाज अ सुमेध, एंड प्लेजर। विश यू वी ऑल विश लव यू। यू वी लव यस वी लव सर, आई वी लव यू टू. वी ऑल लव यू टू. पीपल थैंक यू लव सर। यू. आई एम जस्ट पीपल वर कॉन्स्टेंटली मैसेजिंग मी, व्हेन इज दिस लाइव हैपनिंग, व्हेन इज दिस लाइव हैपनिंग सुमेध के साथ. एंड देन आई रियलाइज हाउ मच पीपल लव यू. सो एवरीबॉडी लव्स यू, एंड वी लव यू टू सुमेध. थैंक यू थैंक सर, यू सो थैंक यू सो मच. मच, थैंक यू Wishing सो you मच and सर। everybody a happy new year ahead. Thank you. सेम टू यू सर, सेम टू यू सर। Thank you. सेकंड Bye. सेशन जल्दी होल्ड करेंगे, ठीक है? जी ध्यान जी रखिए अपना। जल्दी जल्दी. थैंक यू. बाय. यस यस। सो गाइज, दिस वाज इट। बहुत अच्छा मुझे तो लगा, एंड बहुत सारे लोग हैं, 22,000, एंड इवन आफ्टर 1 आवर देर आर 16.5K पीपल वॉचिंग। आई एम श्योर दैट वी ऑल लर्न लॉट ऑफ थिंग्स, एंड बहुत जल्दी जैसे ही शूट हमें परमिशन देता है और गौर गोपाल दास जी को टाइम मिलता है, तो जब वो दो चीज़ें मैच होती हैं, तो वील हैव अनदर सेशन जिसमें और कुछ क्वेश्चंस हैं। बट डेफिनेटली मी पर्सनली आई लर्न्ड अ लॉट, एंड इट्स ट्रूली इंस्पायरिंग। आई फील कि ये सब चीज़ों से प्रॉब्लम्स जो बहुत ज़्यादा लगती है, जिस चीज़ के से कभी कभी ये भी लगता है कि यार, वी डोंट वॉन्ट टू लिव इन दिस वर्ल्ड एनी मोर, एंड वी डोंट फील हैप्पी अबाउट एनी थिंग। आई थिंक सो दैट द राइट विजडम एक्चुअली हेल्प्स यू गो थ्रू इट एंड टू लर्न समथिंग न्यू। सो यस, आई फील रियली गुड अबाउट दिस, एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ यू लव इट। लॉट्स ऑफ लव फ्रॉम माई साइड टू गाइज। जस्ट स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी, स्टे मेंटली हेल्दी, रिमेंबर वॉट वी लर्न फ्रॉम दिस, एंड जस्ट मूव ऑन। हैप्पी गीता जयंती, एंड मेरी क्रिसमस। जस्ट टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, आपका नया साल आने वाला है, ध्यान रखिए, स्टे हैप्पी, और थोड़ा कोरोना से बच के रहिए। ठीक है, बाय बाय।